हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी। वेलकम टू आवर चैनल। सो टुडे वी आर गोइंग टू रिव्यू बोट लूनर डिस्कवरी स्मार्ट वॉच 2025। ये काफ़ी ट्रेंडिंग वॉच है और बोट का तो आपको पता ही है। बोट की हर चीज़, चाहे वो ईयरबड हो, स्मार्ट वॉच हो या फिर नेक बैंड हो, सब कुछ ट्रेंडिंग ही रहता है उसका। तो आज हम इसी को रिव्यू करने वाले हैं। मैंने इसकी अनबॉक्सिंग ऑलरेडी कर चुका हूँ, क्योंकि मुझे भाई जब प्रोडक्ट मेरे पास आता है तो ऑब्वियसली बात है, मुझे चेक तो करनी पड़ेगा ना। उसके बाद फिर मैं इसलिए उसको पूरा प्रॉपर सील पैक अनबॉक्सिंग तो आपके सामने नहीं कर पाऊँगा, बट मैं आपके सामने रिव्यू शेयर करूँगा। मुझे 2-3 मंथ्स हो चुके हैं इसको लिए हुए वॉच को, तो मैं आपको एक डिटेल्ड रिव्यू शेयर करूँगा कि शुड यू बाय दिस वॉच और नॉट। सर फर्स्ट ऑफ ऑल हम बॉक्स को चेकआउट करते हैं। जो बॉक्स होते हैं बोट के, एक पॉइंट आउट करने वाली चीज़ है, काफ़ी प्रीमियम होते हैं। एज यू कैन चेक आउट, बोट के जो स्मार्ट वॉच हो या फिर हेडफोन्स हो, इनकी जो पैकेजिंग होती है काफ़ी प्रीमियम वो ऑफ़र करते हैं। और ये जो है इसकी चार्जिंग केबल है, एज यू कैन सी। देन वी कैन सी सम टिपिकल स्टिकर्स ऑफ बोट, जो कि ये अपने हर प्रोडक्ट में आपको देंगे। ये काफ़ी एक क्रिएटिव चीज़ लगती है मुझे बोट की तरफ से। बोट और नॉइस, ये दो ब्रांड से ये आपको स्टिकर ऑफ़र करते हैं हमेशा। दोनों इंडियन ब्रांड हैं और काफ़ी ट्रेंडिंग, फेमस, एक्टिव ब्रांड है इंडस्ट्री में। ये स्टिकर्स हैं, काफ़ी अच्छे लगते हैं भाई, क्रिएटिव हैं। देन वी कैन सी यूज़र मैनुअल एंड वारंटी कार्ड वगैरह, जो कि अगर आपका प्रोडक्ट बाय चांस ख़राब हो जाता है तो आप वारंटी क्लेम करके रिप्लेस करा सकते हैं विद इन वारंटी पीरियड। अब हम देखते हैं वॉच को। ये है कुछ आपकी वॉच, एज यू कैन सी। ये इसका एक्टिव ब्लू कलर है, लूनार डिस्कवरी वो वॉच का। हम इसको टर्न ऑन करके देखते हैं। ये भाई इसका स्टार्ट हो गई वॉच। ये इसका नोटिफिकेशंस वगैरह। फिर हम इसको ऊपर देखते हैं, स्पोर्ट्स स्कोर, ये सारी चीज़ें, एक्टिविटीज़। ऐप्स में आप जाएंगे तो ये डायलर वगैरह ये सब। फिर हम जाएंगे SpO2, स्लीप रेट, कैमरा कंट्रोल, म्यूज़िक कंट्रोल, अलार्म, एट्सेट्रा, स्टॉप वॉच, टाइम, फ्लैश लाइट, एट्सेट्रा। सेटिंग्स में जाएंगे तो वॉच फेसेस, रिंगटोन भी इसमें बजती है जब भी कनेक्टेड होती है। ये सब चीज़ जब भी ऑपरेट करेंगे जब आपका जो फ़ोन स्मार्ट वॉच है आपके फ़ोन से कनेक्टेड होगी, अदरवाइज़ कुछ भी वर्क नहीं करेगा। वेग गेस्चर वगैरह, वाइब्रेशन, बेड टाइम, बैटरी मोड, डाउनलोड ऐप, अबाउट में जाके देख सकते हैं तो ये पूरा इन्फॉर्मेशन आ जाएगा कि इसका क्या मॉडल नेम है, एट्सेट्रा। और बाकी सब जो है वॉच काफ़ी बढ़िया है, प्रीमियम लुक देती है। फिट एंड फिनिश भी काफ़ी अच्छी है वॉच की। एंड यू गाइस कैन गो फॉर इट इफ़ यू guys like this watch and you are in confusion which brand watch should we buy, noise watch, firebolt or boat watch, then you should go for this watch. There is nothing to make a doubt regarding the purchase of this watch. And you can see the fit and finish of the strap also, it's very fine. Nothing is like that they are using very cheap quality. Here you can see boat branding on the strap of the watch, which is in very good finish, as you can see. And right now this watch is in wake gesture, that's why it got turned on automatically, as you can see. 1 minute, different watch is, you can see I have changed the watch face. This is my own watch face. I have changed myself, as you can see, time, date. Here is the review of this watch. Very good watch, still it is worth. And I've bought this watch from Amazon online platform of rupees 1200, and you are also going to see it around 1500 or 1300 in any platform, whether you can buy from official website of boat or Flipkart, Amazon or any other website. You can please check out. If you are searching smart watches under 1500 or above 1000 but below 1500, then you should go
for this watch. And thank you for watching my video. Please subscribe to our channel for other technical videos. Thank you so much.